आप सभी योग एस्पिरेंट्स को, योग साधकों को, योगात्माओं को मेरा नमस्कार, प्रणाम, आदाब। आज हम जानेंगे विरेचन गति के बारे में। विरेचन गति एक अभ्यास है शरीर को शुद्ध करने के लिए, शरीर को क्लीन करने के लिए। तो एक क्लींजिंग प्रोसेस है। और आयुर्वेद में जिस तरह से आपने सुना होगा पंचकर्म में वमन, विरेचन, स्नेहन, संवेदन, बस्ती। तो विरेचन पंचकर्म में एक शुद्धि की प्रक्रिया है। इसी तरह श्वासों से जब हम शरीर का शुद्धिकरण कहते हैं तो विरेचन गति कहलाता है। तो विरेचन गति होता कैसे है ये हम जानेंगे। इससे पहले हम ये जान लेते हैं कि ये किसको नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये थोड़ा सा स्पीडली अभ्यास है। तो विरेचन गति का अभ्यास जिनको बीपी की प्रॉब्लम है यानी उच्च रक्तचाप है, या जिनको हार्ट की प्रॉब्लम है, या जिसको एंजाइना है, या जिसको फीमेल मेंसेस के दौरान भी इसका अभ्यास ना करें, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी इसका अभ्यास ना करें, और जिनको हार्निया की प्रॉब्लम हो वो भी अभ्यास ना करें, साथ में जिनको माइग्रेन आदि रहता वो भी इसका अभ्यास ना करें। इसके अलावा कोई लंग्स की कोई हैवी प्रॉब्लम है, बड़ी प्रॉब्लम है, तो उस दौरान भी इसका अभ्यास ना करें। अस्थमा की कोई ज़्यादा प्रॉब्लम है तो भी इसका अभ्यास ना करें। इस क्रिया को करने से पूर्व आपको एक बार किसी अच्छे योगाचार्य से, योग विशेषज्ञ से सलाह ले लेनी चाहिए। तो देखिए कैसे होता है। तो सबसे पहले आप वायु मुद्रा में अपने लेफ्ट हैंड को बनाएंगे, यानी वायु मुद्रा बनाएंगे, 3 उंगलियां सीधी रहेंगी। राइट नॉस्ट्रिल को क्लोज करना है और श्वासों को एक्सहेल करना है, बाहर फेंकना है, स्पीडली करना है। यह आपको 20 बार करना है, क्योंकि आप प्रारंभ में योग कर रहे हैं, या प्रारंभ में ये साधना कर रहे हैं, या प्रारंभ में विरेचन गति कर रहे हैं, या विरेचन गति पहली बार आप कर रहे हैं। तो लगभग 5 दिन तक या 1 हफ्ते तक आप 20 राउंड से आपको करना है। इसके 4 राउंड करने हैं। देखिए कैसे। राइट नोस्ट्रिल को क्लोज किया मैंने थंब से, मुट्ठी बंद है। ऐसे 20 बार आपको करना है। फिर आपको लंबा श्वास लेना है और छोड़ देना है। लंबा गहरा श्वास लेना है और छोड़ देना है। ऐसे आपको 3 से 5 बार करना है। फिर अपने आप को रिलैक्स करते हुए पुनः आपको एक क्रिया लेफ्ट हैंड से करनी है, यानी लेफ्ट नोस्ट्रिल को क्लोज करते हुए थंब से, और ये राइट की मुद्रा हम वायु मुद्रा बना लेंगे अंगूठे के मूल में रखते हुए। आंखें बंद रहेंगी। सहज भाव से करना है, कहीं भी कोई जल्दबाजी आपको नहीं होनी चाहिए। स्पीडली हमें श्वास को बाहर फेंकना है लेफ्ट नोस्ट्रिल को क्लोज करने के बाद, यानी हमें रेचक करना है स्पीडली। ऐसे 20 बार राइट से, 20 टाइम्स लेफ्ट से। फिर आपको अपने श्वासों को नॉर्मल करना है। हाथ उठाकर भी आप कर सकते हैं। ऐसे 3 से 5 बार आपको करना है। पहले आपको राइट नोस्ट्रिल को क्लोज करके, फिर लेफ्ट नोस्ट्रिल को क्लोज करके, और लास्ट में इसका पूर्ण अभ्यास करना है। वो कैसे करना है। आपकी मुट्ठियां बंद रहेंगी, अंगूठा अंदर रहेगा, और आपको 90 डिग्री पे बना लेना है। ये आपका यहाँ से हाथ 90 डिग्री पर रहेगा। तो ऐसे रहेगा आपका ये। इसके बाद क्या करना है आपको, श्वास भरते हुए ये कोहनियां ऊपर आती है, श्वास छोड़ते हुए नीचे। आपको एक्सहेल पर फोकस करना है, श्वास लेने पर आपका ध्यान नहीं होना चाहिए। तो कैसे करेंगे ये भी आपको 20 टाइम्स करना है। ऐसे अगर आप प्रारंभ में कर रहे हैं
तो श्वास भरते हुए हल्का ऊपर उठाना है, श्वास छोड़ते हुए नीचे। अगर आपको कोई मेजर प्रॉब्लम है, आपने सुना होगा गांव में पहले कहते थे कि क्यों कांख पीट रही हो, तो कांख पीटना है ऐसे, जैसे हाथ नीचे जाएगा झटके से, श्वास पूरा बाहर। जब हाथ ऊपर आएगा तो हल्का सा श्वास ऊपर, ऐसे 20 टाइम्स करने के बाद आपको श्वासों को सामान्य करना है। 3 से 5 बार लंबा गहरा श्वास लेना है और छोड़ देना है। तो ये एक राउंड हो चुका विरेचन गति का। तो प्रारंभ में आप एक राउंड से ही शुरुआत कीजिए, क्योंकि आप बिगिनर्स हैं। जैसे जैसे आपका अभ्यास बढ़ता जाए तो 20 राउंड्स में जो हम कर रहे थे ये फिर आप 40 राउंड कीजिए। 40 राउंड में राइट से, 40 लेफ्ट में और 40 से दोनों से। फिर उसके बाद आप 50-50 से कर सकते हैं, 50-50 राउंड करके। फिर आप 60-60 से, ऐसे 10-10 राउंड आप बढ़ाते जाएंगे तो आप 100 राउंड तक आप कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको बताया विरेचन गति के बारे में। इसके बेनिफिट क्या है, क्यों हम ये करें। तो देखिए, ये हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है, हमारे श्वसन तंत्र के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है, हमारे ये सॉल्यूशन टू ऑल एलिमेंट्स, कहते हैं कि सभी बीमारियों के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है। क्योंकि जब आपकी श्वास प्रश्वास की प्रक्रिया ठीक रहेगी तो आपको रोग छू भी नहीं सकता। आपके ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम के लिए, रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए, आपके नर्वस सिस्टम के लिए ये बहुत ही अच्छा अभ्यास है। इससे आपको कफ, जिनको बार बार खांसी जुकाम लगता है, तो आपको कफ और कोल्ड की प्रॉब्लम नहीं होगी। अस्थमा की प्रॉब्लम है तो धीरे धीरे इसका अभ्यास करें, बहुत अच्छा है। या आपको कोई और श्वास संबंधी बीमारियां हैं, उनके लिए बहुत अच्छा अभ्यास है। आपको कोई मेंटली डिसऑर्डर है, यानी आपको डिप्रेशन है, एंजाइटी है, स्ट्रेस है, या कोई नर्वस सिस्टम की और एनी प्रॉब्लम है, तो उसके लिए भी आप इस क्रिया का अभ्यास कर सकते हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्रिया है। कोरोना काल में भी ये बहुत ही महत्वपूर्ण और उपयोगी क्रिया है। तो इस क्रिया का आप नियमित सुबह अभ्यास कीजिए, जिस तरह से आप प्राणायाम का अभ्यास कर सकते हैं। इस क्रिया की सबसे खूबसूरत बात यह है कि इसको आप खड़े होकर भी कर सकते हैं। इस क्रिया की सबसे अच्छी विशेषता ये है कि आप कोई आपको प्रॉब्लम है, आप बैठ नहीं सकते ठीक से, आपको कोई स्पाइनल प्रॉब्लम है या कोई पेट की प्रॉब्लम है, तो उस दौरान आप चेयर का सहारा लेकर भी कर सकते हैं। इस क्रिया का अभ्यास बुजुर्ग व्यक्ति भी कर सकता है, युवा व्यक्ति भी कर सकता है, और बच्चा भी कर सकता है, 5-6 साल का बच्चा। ये सभी पे समान लाभकारी है, गुणकारी है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये क्रिया करने से पूर्व एक बार अपने योग विशेषज्ञ से, योग एक्सपर्ट से, योग स्पेशलिस्ट से एक बार सलाह मशवरा जरूर कर लें। तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।